हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके मोबाइल पर स्नैपचैट के एप्लीकेशन में साउंड का प्रॉब्लम आता है, आपके मोबाइल में स्नैपचैट वीडियो पर साउंड काम नहीं करता है, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आता है। आप लोग स्नैपचैट में कोई शॉर्ट वीडियो प्ले करते हैं या तो किसी का स्टोरी वगैरह अगर आप देखते हैं तो साउंड नहीं आता है। तो इस कंडीशन में दोस्तों आपको क्या करना है उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो आप लोग यहाँ पर इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको अपने मोबाइल में स्नैपचैट एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है प्ले स्टोर में जाके, और उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ सेटिंग करनी होगी जिसके बाद आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर अपने मोबाइल के सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर एप्लीकेशन में आ जाना है, और एप्लीकेशन में आने के बाद आपको ऑल एप्लीकेशन में सेलेक्ट करना है। जिसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सर्च बार दिखेगा, तो आपको यहाँ पर इस तरीके से स्नैपचैट लिखना है और इसको आपको ओपन कर लेना है। तो जब आप स्नैपचैट को ओपन करेंगे तो इस तरीके से दिखाई देगा। तो आपको यहाँ पर परमिशन में जाना है, और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपने मोबाइल का जो यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है ना परमिशंस को, जब आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर माइक्रोफोन का परमिशंस दिखेगा। तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है और माइक्रोफोन परमिशन को आपको अलाउ कर लेना है। कभी कभी क्या होता है कि आप यहाँ पर परमिशन सेटिंग्स वगैरह नहीं करते हैं, तो उस वजह से आपको प्रॉब्लम आता है। तो आप लोग यहाँ पर परमिशन सेटिंग को करिए, सभी परमिशंस को अलाउ कर दीजिए, इससे आपको कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों। और उसके बाद आपको क्या करना है ना, आप चाहें तो इस एप्लीकेशन को स्टोरेज में जाके क्लियर कैचे कर सकते हैं। तो पहले परमिशंस को अलाउ करके देखिए, अगर उसके बाद भी प्रॉब्लम आता है तो आप यहाँ पर इसको क्लियर कैचे कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।